हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल। दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया था, रॉ मटेरियल सेगमेंट चालू हो गया है। यानी इन ब्लॉग्स में मैं आपको वो रॉ मटेरियल्स बताऊंगा जो मेरे पास अवेलेबल हैं। हर हज़ार यानी बहुत सारे रॉ मटेरियल्स हैं मेरे पास। मेरी बहुत बड़ी फर्म है, तो उसके बारे में छोटे छोटे रॉ मटेरियल्स में ला के आपको बताना चाहूँगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो परचेज़ कर सकते हैं। बल्क क्वांटिटी भी मेरे पास अवेलेबल है। अभी आज जो रॉ मटेरियल है उसका नाम है अड़ूसा। अड़ूसा दुनिया में जितने भी कफ सिरप बनते हैं, आयुर्वेदिक में हो चाहे सेमी आयुर्वेदिक हो चाहे एलोपैथी हो, जितने भी कफ सिरप बनते हैं वो इसके बिना नहीं बन सकते हैं, जिसका नाम है अड़ूसा। ये अड़ूसा दोस्तों पौधा होता है, इसका पंचांग यूज़ किया जाता है। यानी इसमें आप देख रहे हैं, इसमें इसकी फूल, पत्ती, जड़, तना सब है। जैसा आप इसमें देख पा रहे हैं, सब कुछ है इसमें, फूल, पत्ती, जड़, तना सब कुछ। तो ये अड़ूसा कहलाता है दोस्तों। अड़ूसा एक हर्ब है, आयुर्वेदिक का जड़ी बूटी का नाम है अड़ूसा। तो इसको आप मेरे से परचेज़ कर सकते हैं। रॉ मटेरियल है, घर पे भी आप इसका कफ सिरप बना सकते हैं। अगर घर पे अगर इसका मात्र काढ़ा बना के भी अगर आप इसको लेते हैं रोज़, तो आपके गले में जितनी प्रॉब्लम है सब ठीक हो जाती हैं। साथ ही आपके लंग्स को भी काफ़ी अच्छा डिटॉक्स करता है, काफ़ी अच्छा काम करता है आपके लंग्स पे और आपके फूड पाइप यानी ईसोफेगस जो होता है उस पर। अड़ूसा इस जड़ का नाम है, इस जड़ी का नाम है, इस हर्ब का नाम है अड़ूसा। जितने भी कफ सिरप हैं दुनिया में सब इससे ही बने जाते हैं। ये बेस है उन सब का। तो अगर आप चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं इसको लेना, तो डिस्क्रिप्शन में नंबर है दोस्तों, व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप आप करिए। ऑर्डर करना है कुछ भी तो व्हाट्सएप करिए, सारे डिटेल आपको वहाँ दे दिया जाएगा। और परचेज़ करने के लिए वहाँ कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपको सप्लाई दूँगा।